जब भी हम ब्रह्मांड की उत्पत्ति के रहस्यों को जानने की कोशिश करते हैं तो हमें एक अद्भुत और रहस्यमय ध्वनि सुनाई देती है, ओम। क्या आपने कभी सोचा है कि इस पूरे ब्रह्मांड की पहली ध्वनि क्या थी? वह ध्वनि जिससे सृष्टि का हर कण बना, जिसने हर ऊर्जा को गति दी और जो आज भी पूरे ब्रह्मांड में गूंज रही है। वह ध्वनि है ओम। लेकिन यह केवल एक शब्द नहीं, बल्कि एक अनंत रहस्य है। एक ऐसा रहस्य जिसे जानना हर इंसान के लिए जरूरी है। क्या आपने कभी सोचा है कि यह ध्वनि कब और कैसे उत्पन्न हुई? क्या यह मात्र एक धार्मिक प्रतीक है या इसके पीछे कोई गहरी वैज्ञानिक और आध्यात्मिक सच्चाई छिपी हुई है? आज मैं आपको इस रहस्य की सबसे अनोखी, सबसे गहरी और सबसे अद्भुत कहानी सुनाने जा रहा हूँ। चलिए इस कहानी का आरंभ करते हैं और सबसे पहले हम जानते हैं इस ब्रह्मांड के पहले स्पंदन की कथा के बारे में। अग्नि के पहले, जल के पहले, वायु के पहले कुछ भी नहीं था। एक अनंत शून्य था। न दिन था, न रात, न प्रकाश, न अंधकार, केवल एक असीम शांति थी। लेकिन इस शांति के भीतर एक अदृश्य शक्ति थी जो सृजन के लिए तैयार थी। और फिर कुछ ऐसा हुआ जो पहले कभी नहीं हुआ था। उस शून्य में एक कंपन उत्पन्न हुआ। यह कंपन धीरे धीरे बढ़ा और उसने एक अद्भुत ध्वनि को जन्म दिया, ओम। यह कोई सामान्य ध्वनि नहीं थी। यह ऊर्जा की सबसे शुद्ध और शक्तिशाली तरंग थी। जैसे जैसे यह ध्वनि गूंजती गई, ब्रह्मांड की संरचना बनने लगी। यह कंपन पूरे अस्तित्व में फैल गया और सृष्टि का आधार बन गया। ऋषियों ने इस ध्वनि को प्रणवनाद कहा। इसका अर्थ था वह ध्वनि जो संपूर्ण ब्रह्मांड को जीवन प्रदान करती है। आधुनिक विज्ञान भी इस सत्य को स्वीकार करता है कि ब्रह्मांड की उत्पत्ति एक महान विस्फोटक से हुई और उस समय भी एक ध्वनि तरंग उत्पन्न हुई थी। वह ध्वनि कोई और नहीं बल्कि ओम ही थी। चलिए अब हम जानते हैं एक प्राचीन ऋषि की यात्रा के बारे में। हजारों वर्ष पहले एक महान ऋषि थे, महातपस्वी वेदव्यास जी। वे उस समय के सबसे ज्ञानी ऋषि माने जाते थे। लेकिन उनके मन में एक प्रश्न हमेशा रहता था, क्या सृष्टि की कोई मूल ध्वनि है? क्या कोई ऐसी ध्वनि है जो संपूर्ण ब्रह्मांड को जोड़ कर रखती है? उत्तर की खोज में वे घने जंगलों में चले गए। वर्षों तक उन्होंने साधना की, ध्यान किया और एक दिन वे उस अवस्था तक पहुंच गए जहां उनके चारों ओर केवल शून्य था। लेकिन उस शून्य में एक कंपन था, एक हल्की सी गूंज। उन्होंने अपने अंतर्मन को उस ध्वनि पर केंद्रित किया और धीरे धीरे उन्हें महसूस हुआ कि यह कंपन कोई साधारण ध्वनि नहीं बल्कि सृष्टि की पहली ध्वनि ओम है। जब वे ध्यान से बाहर आए तो वे पूरी तरह बदल चुके थे। उन्होंने अनुभव किया कि ओम केवल एक ध्वनि नहीं बल्कि संपूर्ण ब्रह्मांड की आत्मा है। वे
समझ गए कि इस ध्वनि में इतनी शक्ति है कि यह मनुष्य को मोक्ष की ओर ले जा सकती है। चलिए अब हम जानते हैं ओम और ब्रह्मांड के रहस्य के बारे में। ऋषि वेद व्यास जी के इस अनुभव को बाद में अन्य महान योगियों ने भी अनुभूत किया। आधुनिक विज्ञान भी इस सत्य को स्वीकार करता है। जब वैज्ञानिकों ने ब्रह्मांड की पृष्ठभूमि में गूंजती ध्वनियों को रिकॉर्ड किया तो उन्हें पता चला कि यह ध्वनि लगातार ओम जैसी है। नासा ने भी माना कि पूरे ब्रह्मांड में एक कंपन लगातार गूंज रहा है। योग और ध्यान के माध्यम से जब कोई व्यक्ति इस ध्वनि को अनुभव करता है तो वह ब्रह्मांड से जुड़ जाता है। आज भी जब कोई व्यक्ति ध्यान में बैठकर ओम का उच्चारण करता है तो उसकी चेतना उच्चतर अवस्था में पहुंचने लगती है। इस ध्वनि का उच्चारण करने से मानसिक शांति मिलती है, शरीर में ऊर्जा बढ़ती है और आत्मा को एक अद्भुत शांति का अनुभव होता है। इस ध्वनि की 3 मात्राएं हैं। छोटा आ, यह सृष्टि का प्रतीक है, जीवन के आरंभ का संकेत देता है। छोटा ऊ, यह जीवन के विकास और विस्तार को दर्शाता है। माँ, यह मोक्ष, समापन और ब्रह्मांड में लय होने का प्रतीक है। इन तीनों मात्राओं के साथ जब हम ओम का उच्चारण करते हैं तो हमारा संपूर्ण अस्तित्व इस ब्रह्मांडीय ऊर्जा के साथ समाहित हो जाता है। ओम एक शब्द नहीं बल्कि ब्रह्मांड का हृदय है। ओम कोई साधारण ध्वनि नहीं बल्कि अस्तित्व की जड़ है। यह न केवल आध्यात्मिक रूप से बल्कि वैज्ञानिक रूप से भी सिद्ध हो चुका है कि यह ध्वनि संपूर्ण सृष्टि को एक सूत्र में बांधती है। आज हम जहाँ भी हैं, यदि हम इस ध्वनि को गहराई से अनुभव करें तो हम खुद को ब्रह्मांड के साथ जुड़ा हुआ पाएंगे। यह ध्वनि हमें केवल धार्मिक दृष्टि से नहीं बल्कि अस्तित्व की गहराई से जोड़ती है। तो अगली बार जब आप ओम का उच्चारण करें तो इसे केवल एक शब्द समझकर ना दोहराएं बल्कि इसे अपनी आत्मा में महसूस करें, क्योंकि यही वह ध्वनि है जिससे पूरा ब्रह्मांड जन्मा है और यही वह ध्वनि है जिसमें अंततः सब कुछ विलीन हो जाता है। अब आपके लिए एक प्रश्न, क्या आपने कभी गहराई से ओम का अनुभव किया है? क्या आपको इसके उच्चारण से कुछ विशेष महसूस होता है? अपने अनुभव हमें कमेंट में ज़रूर बताइए। अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि आगे हम और भी अद्भुत कहानियाँ लेकर आने वाले हैं। मिलते हैं अगली कहानी में। धन्यवाद।